Very good morning, class 10th. How are you? I hope all well. Today, you know, we are going to have grammar practice. I had told you revision for periodics. Children, you are going to get the same pattern whether it is your periodic or it is your half yearly or the board examination. Everywhere you are going to get one question on omissions, one question you are going to get on editing, and one question you are going to get as jumble words to form meaningful sentences. No one is new, but let me explain you, and this will be for the last time. Please see, omissions. In omission, there are few lines in the paraphrase. In every line, there is one single word missing, is not there. You are going to put a slash. This is the sign of slash. You have to put wherever it comes. Suppose it comes here. You put a slash and then write the word which is missing here. Suppose here is slash forana, for the place, for the palace. So you write for here. You have to read it very thoroughly. See which tense it is being used. Sometimes there is a mistake in the tense, sometimes there is a mistake. Anything can be. It is good. Children, you practice a lot. Those children who practice, they get good marks in board examination, full out of full. Let me see today how many of you are going to get full out of full. You will copy this question. And answers will be written like this. Answers, make it a point, children, that always you will write the answers like this. Don't copy this area. Work on this area properly with the help of a pencil in hand. Once, twice, you do it, and when you confirm that this is the word, this word will come between. So the word before, then between, and then after. This will be the correct answer. This will be the correct answer. See, there was a rich man lived in the palace. Full stop. Past tense mein chal raha hai. There was a rich man lived in the palace. Ek aadmi tha jo palace mein rehta tha. Apne aap strike karta. There was a man who lived in the palace. There was a man. तो यहाँ आपका आ गया who. तो before word है man, answer है who, after word है lived. Okay children, so when you write the answer, you see a part. A part. Answer is who. So comes before. The word which comes before is man who lived. Concentrate thoroughly on the paragraph. Write with pencil first and then write the answers. A, B, C, D like this. So this was omission. I hope samajh lag gaya. Editing. Editing. Edit karna. Is editing mein har line mein ek galti hai. In ancient days, doctors used to treat their patients by the help of leeches. Yahan full stop hua. Ancient days. पुराने समय
पास्ट टेंस है, पुरानी बात हो रही है। क्या है? पास्ट टेंस। अच्छे से पढ़िए, फिर देखिए फर्स्ट लाइन। इन एंशियंट डेज डॉक्टर यूज्ड टू अंडरलाइन दिस वर्ड यूज, इट शुड बी यूज। यूज की जगह यूज्ड आना चाहिए, पर ये करेक्ट आंसर है, ये भी करेक्ट आंसर था। टीचर को यहाँ देखना हो, बट आंसर आप ऐसे लिखेंगे, प्लीज चेक इट। ए बी सी डी ई एफ जी एच। फर्स्ट ए, ए इज यूज, वी राइट, दिस इज इनकरेक्ट वर्ड एंड द करेक्ट वर्ड विथ फॉर यूज विच हैज टू बी हेयर इज यूज्ड। पास्ट टेंस में लगाना था, पास्ट टेंस को प्रेजेंट टेंस में लिख दिया, ये गलती थी और आपकी गलती अब सही हो गई। तो टीचर यहाँ से, बोर्ड वाला यहाँ से सामने हो आंसर्स, खट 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 देख लेता है, टाइम वेस्ट नहीं होता। क्लियर? एडिटिंग में वर्ड अंडरलाइन करना होता है, उसकी जगह जो वर्ड रिप्लेस किया है वो आंसर होता है। आपको इनकरेक्ट वर्ड भी लिखना है और उसी सीध में सामने करेक्ट वर्ड भी लिखना है। ये हुआ एडिटिंग, ये भी लास्ट टाइम था आज समझाया, इसके बाद नहीं बताएंगे। आपको याद रखना, ओमिटिंग में क्या करना होता है, एडिटिंग में वर्ड को रिप्लेस करना होता है, करेक्ट। अब आ गए आपके जंबल वर्ड्स, ये कोई मुश्किल नहीं है। जंबल वर्ड्स रीअरेंज टू फॉर्म मीनिंगफुल सेंटेंस। लुक एट द वर्ड्स बिलो, नीचे देखे लिखे हुए वर्ड्स को देखो, रीअरेंज टू फॉर्म मीनिंगफुल सेंटेंसेस। इनको रीअरेंज करना, आगे पीछे पीछे आगे, फिर इसका एक सेंटेंस बनाना। सिंस द पोस्टमास्टर वेरी लोनली फेल्ट एट फर्स्ट टू कैलकटा ही बिलोंग। अब आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आप इसको द पोस्ट मास्टर वो बिलोंग टू कैलकटा, पर जो भी है इसको आएं बाएं करके दो सेंटेंस बनाओ, फिर दो को कॉम्प्लेक्स में एक सेंटेंस बनाओ, उसका देखो मीनिंग सही है। चिल्ड्रन करत करत अभ्यास जड़मत होए सुजान, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। ठीक है, अब ये थ्री क्वेश्चन हैं, वन क्वेश्चन फोर मार्क्स एंड फाइव मार्क्स। चलो लीव असाइड दे फाइव हैं ये, तो फाइव मार्क्स का हुआ, मार्क्स को नहीं हम गिनते, ये रिवीजन है। अब आपको इनके आंसर्स ही आंसर्स, ये वाले सेकंड के ऐसा बना के ये वाले, और थर्ड का आंसर थ्री ऐसे। इट शुड नॉट टेक मोर देन 20 मिनट्स, आपको 20 मिनट से ज़्यादा इसमें नहीं लगने चाहिए। ठीक है, ये आपका लिमिट है, टाइम का लिमिट है, और अगर 20 से ज़्यादा लग रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए कि टाइम पूरा करने की, कि कितनी जल्दी मैं और कर सकता हूँ। चिल्ड्रन रोज वीडियो हो, कुछ भी हो, आपने वहाँ लाइक मारना है जिससे नंबर बढ़ेगा, कमेंट मारना है जिसका आपका नाम आएगा, और इससे मुझको और मैनेजमेंट को जो खबर जाएगी ठीक जाएगी कि बच्चों ने, कितने बच्चों ने काम किया, कितने बच्चों ने अच्छे से देखा। बहुत अच्छे मेरे को लगे, दो चार पांच बच्चों ने किया, 15 ने करना चाहिए था, 5 ने किया। किसी ने लिखा अडोरेबल सर, बहुत अच्छा लिखा अडोरेबल सर, किसी ने लिखा नाइस सर, किसी ने कहा ओके सर, सब कुछ ठीक है जो भी है, राइट। बट आप जरूर लिखें रिमार्क जिससे पता चले कि सब बच्चों ने किया। थैंक यू,
हैव अ नाइस डे।